हैं दोस्तों, इस प्रश्न को हम किस प्रकार से सोल्व करते हैं। देखो, एक मेज को 10% हानि पर बेचने पर 1800 रुपये में बेची जाती है, ठीक है। यानी कि 10% हानि पर 1800, यानी कि 90 कितने प्रतिशत है, 1800 पूछ रहा है। वह 15% लाभ कमाने के लिए उसे का मूल्य कितना होना चाहिए। तो यानी कि 115 पे इसको बेच दो, तो ये आंसर निकल जाएगा हमारा। यानी कि 1800 बटे क्या कर देंगे, 90 गुना 15, ठीक है। इससे ये कैंसिल हो रही है, कितना 2 हो जाएगा। अब 2 की इसके साथ मल्टीप्लाई, 1 0, तो ये कितना आएगा 2300। तो राइट आंसर 4th।